अस्सलाम वालेकुम भाई। क्या हाल है खान भाई? ठीक हो? तबीयत ठीक है? क्या नाम है आपका? मंसूरुल्लाह भाई। कहाँ से आए हैं? से आए हैं। नौशहरा पत्ती हमारा जिला तहसील पत्ती है, उधर से आए हैं। ये तो दूसरी बार है, पहली बार भी हमने माल लेके इधर से गए थे, अल्हम्दुलिल्लाह उसको हमने बेच लिया माशाल्लाह। ये दूसरी बार मरतबा बेचने के लिए लेके जाते हैं। जो आपका यूट्यूब चैनल देखते हैं उसी में हमारा भी ये नंबर सेव, ये नंबर है, बताओ असद भाई। एक नंबर है आसिम रज़ानी का 0337 क्या दोबारा बताएं, जोर से बताएं, जरा जोर से बताएं नंबर। 0337 920 230 4। और एक हमारे बॉस है पीर शाह मकसूद बॉस, उसका है 0321 97 37 625। अच्छा, ये आपने सेल आउट करना है उधर माल जाके? तो हम उधर लेके जाते हैं बेचने के लिए। जो भाई अगर उधर हमारे करीब बेचने की ख्वाहिशमंद हो तो हमारे पत्ती इलाका है नौशहरा, इंशाल्लाह उधर हमारे साथ रहा। नहीं, पूरा एड्रेस बताएं अपना। अलमदीना गोल्ड फार्म है हमारा, अलमदीना गोल्ड फार्म का नाम है। और एक है अलमदीना चिकन पॉइंट, मीज़ान बैंक के करीब अलमदीना चिकन पॉइंट हमारा दुकान है, उसके पीछे हमारे अलमदीना गोल्ड फार्म है। ठीक हो गया, ये मिलेंगे इंशाल्लाह। चलो माशाल्लाह। माल सही मिल गया है ना? अच्छा माल मिला है, साबर भी नहीं लेके दिया है। माशाल्लाह। चलो यार, लोड करो भाई का माल। ये भाई की गाड़ी आ गई है, गाड़ी करा दी इन्होंने, अभी गाड़ी पे लोड कर रहे हैं माल। लोड करो गाड़ी में माल। ये सारा माशाल्लाह उधर पिशावर जाके सेल आउट करेंगे। और ये भी गाड़ी पे भी लोड कर रहे हैं, पिशावर वाली गाड़ी पे। एक बड़ा बकरा है और बाकी छोटे जानवर है सारे। गिनती करके लोड कराए। चलिए ये मछला भी लोड कर रहे हैं सारा माल अपना। ठीक है, अंदर चला गया। और ये दूसरा माशाल्लाह जा रहा है, जिसमें भी हमारे फार्म पे विजिट करना है इंशाल्लाह। बहुत ही प्यारे जानवर मिलेंगे और खूबसूरत माशाल्लाह। और ये देखिए माशाल्लाह, और ये तीसरा जानवर लोड कर रहे हैं अभी। बहुत ही प्यारे जानवर है सारे माशाल्लाह, खूबसूरत प्योर गुलाबी। कमल गिरी चिवाड़ी का ना चिदावर तो जम पकली के मिलो छी तो वो। और ये चार हर सर करीब जम कले इंशाल्लाह लाजिमी दा साबिर गोल्ड फार्म दल के पहचान दी वजह ना। और ये पांचवा जानवर फुल जे तराजू बार बार दे जे माल उड़ू था वरा पेवर राजन पूरी नूर मालूम हो गई, जंग मालूम हो गई। और ये 6 माशाल्लाह के फर्क जरा 100 रुपया हम कराना लू, लिहाजा सिर्फ 2-3 हज़ार रुपए बच के जी माशाल्लाह। और दो बॉस है, एक का नाम आसिम रज़ानी है और एक का नाम अबू आमिर उमेर नीर है। अच्छा माशाल्लाह। ये भी कितने आ गए? 8 आ गए। आराम नाल सही बेटा, अगर आप लोड करो नाते जो नहीं। और ये माशाल्लाह सारा माल बिल्कुल लोड हो गया गाड़ी के अंदर। ये देखिए, और अभी पिंडी का माल भी लोड करना है, लोड हुआ है, उसकी वीडियो बनानी है अभी। और ये पिंडी वाली गाड़ी खड़ी हुई है, इसका भी वीडियो बनानी है। लाओ यार मारो से जी, इन्हें वीडियो बनानी है लाजमी। ये कार्गो पे जा रहे हैं माशाल्लाह पिंडी। ये देखिए ला खोल रसे खोल अंदरों चाहिए गाड़ी, अंदरों